दोस्तों, जैसे ही ये लड़का चॉकलेट और बिस्किट को भिगोकर खाने वाला ही होता है, तभी ये लड़की वीडियो देख उसे तुरंत रोक देती है और जल्दी से लड़के के पास भाग कर आती है और उसे एक वीडियो दिखाने लगती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है चॉकलेट और बिस्किट को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो वो और भी ज्यादा स्वादिष्ट बन जाता है। तभी ये लड़की हाथ जोड़कर लड़के से कहती है कि तुम भी ट्राई करके देखो ना। तभी ये लड़का जल्दी से एक प्लेट में सारे बिस्कुट और चॉकलेट को भी डाल देता है और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर देता है। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा, उसे देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें, तभी सारे बिस्किट और चॉकलेट खराब हो जाते हैं। ये तो नहीं हुआ यार, मतलब वीडियो में